तो यहाँ हम खानपुर के जो है ना वो नाश्ता करते हैं यहाँ पर, और आपको दिखाते हैं यहाँ के जो पावे हैं जो नाश्ते में बहुत पसंद किए जाते हैं। तो यहाँ हम पाए टेस्ट करेंगे इस पाई के, तो चलें देखते हैं कि कैसा टेस्ट है इसका। तो ये जी नाश्ता तैयार हो चुका है, जो कि पाए हैं, इसके साथ फ्रेश सैलेड है और चटनी है, नान है और इसके साथ जो है ना रोटी है। तो ये यहाँ पर लोग बहुत पसंद करते हैं नाश्ते में। चावल छोले बनाते हैं, जर्दा पुलाव होता है, कलेजी होती है, कीमा होता है, पावे होते हैं, कोफ्ते होते हैं। ठीक है, माशाल्लाह। और इसके साथ ही ये हम देख रहे हैं चावल छोले, इसमें जो है ना वो मीठा है जर्दा, और इसमें छोले हैं और चावल है। तो ये भी नाश्ते में जो है यहाँ पर बहुत पसंद किए जाते हैं। कानपुर में मॉडल टाउन में अदालत रोड है ये, और अदालत रोड पर हम डिफरेंट स्ट्रीट फूड्स देखते हैं यहाँ की। तो यहाँ सबसे पहले सज्जी नज़र आ रही है यहाँ की बनती हुई, इसको हम देखते हैं। कानपुर में और तो कहीं हमें ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई, ठीक है ना। इन भाइयों ने स्टार्ट किया हुआ है, तो चलें पूछते हैं क्या ख़ास बात है इसकी। खास बात ये है कि बड़े टेस्ट भी अच्छा है इसका। अच्छा, बड़ी है, और 450 रुपये देते हैं। 450 रुपये का फुल पीस देते हैं, ठीक है। जो बारबेक्यू होता है किलो के हिसाब से वो 8 सीखें 7 सीखें 4 सीखें निकलती हैं। ये बड़े नाग हैं, ये इसके 450 रुपये होता है। अच्छा, मतलब उससे सीख से ये सही पड़ती है रेट में भी। जी। नेक्स्ट स्ट्रीट फूड जी यहाँ पे है बर्गर। मेरा नाम जी जवाद है। जवाद अहमद, अच्छा जी, ये क्या बना रहे हैं सर आप? शामिया बना रहे हैं। शामी बना रहे हैं, ठीक है। शामी अकेला आप बेचते हैं इसको या? हाँ जी, अकेला बेचते हैं। अच्छा, शामी अलहदा से बिकती है? हाँ, शामी अलहदा से बिकती है, बर्गर अलग। अच्छा, शामी बर्गर में भी डलती है। बर्गर बनाने का आपका तरीका बाकियों से मुख्तलिफ है। हाँ जी, इसलिए आपको कहा है ना। ये जी डबल अंडे वाला बर्गर जो है तैयार है, इन भाई ने तैयार किया है, और ऐसा बर्गर मैंने तो नहीं देखा डबल अंडे वाला। भाईजान बर्गर ले लो। अच्छा भाईजान, कितने का लगाते हैं आप ये सर? बर्गर? 50 रुपये का लगाते हैं। अच्छा, 50 रुपये का डबल अंडे वाला, ठीक है। और चिकन वाला? चिकन वाला सर 100 रुपये का है।